क्या हो अगर कोई हेलीकॉप्टर से लटक जाए? बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने कभी हेलीकॉप्टर देखा है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। एक आदमी जो अपनी जिंदगी बेहतर बनाना चाहता था, एक हेलीकॉप्टर के उड़ान भरते ही उसके लैंडिंग गियर से लटक गया, इस उम्मीद में कि वो उसे शहर ले जाएगा जहां वो नौकरी ढूंढ सके। उसने कहा कि उसके पास न तो पैसे थे और न ही वहां पहुंचने का कोई साधन। जब हेलीकॉप्टर हवा में था तो पायलट ने उसे नीचे लटका हुआ देखा। वो खुशी से मुस्कुरा रहा था, जैसे उसका कोई सपना पूरा हो गया हो। जमीन पर मौजूद लोग भी उसे देखकर तालियां बजा रहे थे। हालांकि बाद में अधिकारियों ने उसे गिरफ्तार कर लिया, लेकिन जब कोर्ट को पता चला कि उसे मानसिक स्वास्थ्य की समस्याएं हैं, तो उसे सजा देने की बजाय इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया गया।